प्रैंक कराएंगे देखिए। भाई मेरी मौसी जी गर्ल प्रैंक करा हूँ। कौन रहा है? क्यों गया? क्या लिखा? क्यों यार मुझे फोन दिया, बोलो चालू करवा लो। ले ले। क्यों यार ना अपना कड़ा कड़ा हुआ। अरे बैम हो गया, चलो। अरे बैम हो गया, कड़ा ना तो बैम हो गया अपना। मम्मी जी रा बुला लियो। आपने सुना मुझे आवाज की में चलो ना यार। किम्मे को नहीं ना कितना आंधी आवाज है। डराओ मत राम जी काम कर ना आंधी ने हमने तो ना आती। आज तो पहले सुनी करे। ऊपर जाके देखो। आवे ऊपर जाके देखो। छन छन के आवाज आ जी। ऊपर जाके देखो। ऊपर जाओ। मैं देखूं। मेरा छत्ते वो तो खाना वो तो खा ले। वो नहीं मैं तालो यहाँ चले। कौन है आंटी? देखो कड़ा बस साथी ना आज देखोगे बैम हो गया। ए तुम्हारे रो मार्क्स में मनाई चल चल साइलेंट सुन तुम्हारे रे यो रे योगी इसकी कसम मन छन आज देख काओगी तेरे हमने ना आती। आज वो वाला नहीं देखो ये चल और आज से पहले भी कर देना है। तू जा किताब है बनाती कड़ा है कड़ा किताब है। यो फोन देख लीजिए हमारी क्या तो देखो बतानी बंद रहे। फोन देख लीजिए हम देख लिया किताब है। ऊपर देख काओगे आ जाओ आवाज भी देखिए हम देखो मैं नहीं आता। आपने फिल्म देखी है भूत है। तो लगे देखो 11:32 बढ़ जाएगी अबे सच्ची आवे हमने ना आती। चुप बैठो जब किया था एक क्यों बना? सच्ची बताओ। चुप आओ भगवान चुप आओ ये है बताओ। आवे क्यों बना? सच्ची बताइए सुना भी आपने ना सुनती हमने ओए वो सुनाओ। बैम हो रहा है मम्मी का। अब भीतर बढ़ गया। चुप हो जाओ। मुझे याद क्यों जी पर लमन ना आती है। रात में याद जब पेट दो बजे ब्रश पेट तो सच्ची आवे की
आपने सुना है? नहीं सुना ना ते सच्ची ना समझ नहीं आओ शीशा मन देखो रत्न रात में शीशा नहीं देखा रे पेट पानी को बोल भीतर चलो बाहर क्यों खड़े हो फिर यार इस साइड था थोड़ी थोड़ी आओ थोड़ी थोड़ी आओ यार था इस साइड था थोड़ी थोड़ी सच्ची आओ है थोड़ी थोड़ी नास्ती हो गया ना मैंने जो देखा बद्दू सो रहेगा मौसी जी अच्छा जी 12 बज गए ओए करेक्ट 12 बजे मुझे नहीं भीतर चल लो देखो ऊपर ताव है आज ही आई है दवा ना मुझे उस साइड तो आया भी करे और चौधरी में मैं पहले बताऊं तो गाड़ी में थैंक यू यार टाइम बता 11:15 आज ही आई है लुकती और लुकती और लुकती और मन्ने भी आई तो ना सब की गलती को काटा है तमाम ये तुम्हारा आवे लगातार आवे है और तेज तेज आने लगी ईब के ना बुरा इस छत पता हुआ है तेज होगी लो हवा है वैसे भाई बस कैसी बोल आराम से तेरी गलत हम तेरी गलत कर दे प्रैंक ठीक है तुम्हारा प्रैंक सक्सेसफुल यार चाची भाई लेट में बाहर ये लोग को ड्राइव दिखाओ और हमने रात भाई इसमें चिट की आवाज कराते हैं प्रैंक है भाई ऐसे करो भाई वीडियो लाइक करिए सब्सक्राइब करियो वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करियो मैं कर दी अपने की ना कौन एक्टिंग नहीं कर रही जैस की कसम चैनल की मैं सच्ची ढूंढ रही थी क्या नाम है तुम मेरी मगर 12 बजे की 12 बजे हो रही है 11:15 हो रही है तो तुम प्रेम मत करो असली तुमको आना